الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا على كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير وتهوي به الريح في مكان سحيق ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق صدق الله العظيم آج چونکہ حج کے بارے میں کچھ بات چیت کرنی تھی تو اس لیے میں نے سورہ حج سے چند آیات آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں اور جو ہمارا ریگولر پروگرام ہے وہ آج نہیں ہے تو آئندہ انشاءاللہ وہ بھی ہو جائے گا تو اس وقت میں نے آپ کے سامنے سورۃ الحج سے آئے نمبر 27 سے آئے نمبر 33 تک آیات تلاوت ان آیات مبارکہ کا ترجمہ پہلے آپ سماعت فرما لیں بلکہ آئے نمبر 26 سے شروع کی میں نے اور اس وقت کو یاد کیجئے جب ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو بتائی بیت اللہ کی جگہ کہ جہاں اللہ کا گھر انہوں نے تعمیر کرنا ہے کیونکہ اس سے پہلے وہ منہدم ہو چکا تھا طوفان نوح کی نظر ہو چکا تھا اور اس کی بنیادیں تک بھی واضح نہیں تھی تو اللہ تعالیٰ نے ایک بادل بھیجا اس نے اس پورے حصے پر آ کر سایہ کر دیا جو بیت اللہ کا حصہ ہے اور اس وقت تک وہ بادل سائے میں رہا سایہ کرتا رہا جب تک کہ انہوں نے بنیادیں کھود کر اوپر تک ان کو پورا نہیں کر لیا تاکہ وہ ٹھیک جگہ معلوم ہو اسی کا ذکر ہے اور ان سے یہ کہا گیا کہ اے ابراہیم اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ ٹھہرانا اور یہ کہ میرے گھر کو طواف کرنے والوں اور یہاں قیام کرنے والوں یعنی نماز کا قیام اور رکوع اور سجود یعنی نماز پڑھنے والوں کے لیے پاک کر لیجئے صاف ستھرا رکھیے اور دوسری بات یہ ان سے کہی کہ آپ لوگوں میں حج کی عبادت کا اعلان بھی کر دیں جس کے نتیجے میں آپ کے پاس لوگ آئیں گے اور وہ ہر دبلی پتلی اونٹنیوں پر سوار ہو کے آئیں گے دور دراز کے علاقوں سے یہ نہیں کہ حج کے لیے کوئی دبلی پتلی اونٹنیاں ہی ہوتی ہیں مقصد یہ کہ وہ اچھی طاقتور اونٹنیوں پر سوار ہو کر آئیں گے لیکن اتنے دور سے سفر کر کے آئیں گے کہ بیت اللہ تک پہنچتے پہنچتے وہ دبلی ہو جائیں گی کمزور ہو جائیں گی اتنے دور دور سے بھی لوگ سفر کر کے آئیں گے اس زمانے میں سواری کا یہ ایک ذریعہ تھا تاکہ لوگ حاضری دیں اس مقام پر اپنے فوائد کے لیے
लेकिन एक फ़ायदा नहीं, बेशुमार फवायद हैं वहाँ हाजिरी के लिए, और ताकि वो अल्लाह ताला का नाम लें इन मालूम दिनों में यानी अय्याम तशरीक में। उन जानवरों पर जो अल्लाह ने उनको नसीब फरमाए हैं, बहीमतिल अनाम, चरने वाले जानवर, तो इससे मुराद वो जानवर हैं जिनकी कुर्बानी होती है, यानी ताकि वो कुर्बानी के वक्त उन जानवरों पर अल्लाह का नाम लें और उसके नाम पे वो कुर्बान करें। फकुलू मिन्हा वातिमुल बायसल फकीर, तो इन जानवरों का गोश्त खुद भी खाओ और मोहताजों को भी खिलाओ, क्योंकि कुर्बानी का गोश्त सभी खा सकते हैं, अमीर गरीब भी सारे लोग खा सकते हैं। सुम्मल यक्जू तफसहम, कुर्बानी हो चुकने के बाद फिर अपनी मेल कुचेल दूर करो, यानी एहराम खोलो, सर मुंडवाओ, नहाओ धो, कपड़े बदलो, खुशबू लगाओ। वलयूफू नुज़ूरहम, और अपनी नज़रें पूरी करो, अगर कोई नज़र मानी है, मन्नत मानी है तो पूरी करो। तो ज़माने में चूँकि लोग दूर दराज से सफ़र करके आते थे तो नज़र भी मानते थे कि अल्लाह खैर खैरियत से हमने हज कर लिया तो कुर्बानी करेंगे या रोज़ा रखेंगे या इतनी नमाज़ें पढ़ेंगे, कुछ भी। अब तो खैर उसका रिवाज इतना नहीं रहा, लेकिन उस ज़माने में होता था कि खैर व आफियत से पहुँच गए, इबादत हो गई, तो हम इसके अलावा ये इबादत भी करेंगे, इबादत की नज़र मानते थे। तो अल्लाह फरमाते हैं कि किसी ने नज़र मानी हो वो भी पूरी कर लो, क्योंकि तुमने काम कर लिया। ये सब कुछ होने के बाद वलयतवफु बिलबैतिल अतीक, फिर पुराने घर का यानी बैतुल्ला का तवाफ करो, ये फ़र्ज तवाफ है। ज़ालिक, ये बात हो चुकी। वमन युअज़्ज़िम हुरुमातिल्लाह, और जो कोई ताज़ीम बजा लाए अल्लाह की मुहतरम चीज़ों की, जिनको अल्लाह ने मुहतरम किया है, फ़हुव खैरुन इंद रब्बे, तो ये बात उनके लिए बेहतर है उनके रब के हैं। वअहिल्लत लकुम बईमतुल अहिल्लतकुम अनाम इल्ला मा युतला अलैकुम, और हलाल कर देंगे तुम्हारे लिए चौपाए, इससे मुराद भी वो चौपाए हैं यहाँ कि जिनकी कुर्बानी होती है, भेड़ बकरी, गाय भैंस और ऊँट। इल्ला मा युतला अलैकुम, मगर वो जानवर के जिन जो तुम पर पड़े गए हैं, यानी उनका हराम होना पढ़ के बताया गया है। फजतनिबुल समिल रोसान, सो बुतों की नजासत से बचो, बुत नजस और नापाक चीज है, अगर जिनको कितना खूबसूरत क्यों ना बनाया गया, उन पे खुशबू क्यों ना मल दी गई हो, पर वो उसमें मानवी नजासत है, मानवी। और वजतनिबू कौल ज़ूर, झूठी बातों से भी बचो, कि झूठ भी बहुत बुरी बात है। यकसू होते हुए अल्लाह के लिए इस हाल में कि उसके साथ किसी को शरीक ठहरावाने वाले न हो, क्योंकि जो अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराता है, फकअन्नमा खर्र मिनस्समा, वो ऐसा है जैसे आसमान से गिरा और उसको परिंदों ने उचक लिया जी, उसकी बोटियां उड़ा दी, और तहवीब रीह, या उसको हवा ने उड़ा दिया, फी मकान सहीक, दूर दराज की जगहों में उठाकर फेंक दिया, तो मुशरिक का कोई ठिकाना नहीं। ये बात हो चुकी, और जो कोई ताजीम बजा लाए शाइर अल्लाह, अल्लाह की दीन की निशानियों की, तो फ़इन्नहा मिन तक़्वल क़ुलूब, ये ताज़ीम बजा लाना दिलों के तकवे की वजह से होता है, कि उसके दिल में खुदा का खौफ है, इसीलिए तो वह अल्लाह के दीन की निशानियों की ताज़ीम बजा लाता है। लकुम फिया मनाफिल आजिल मुसम्मा, तुम्हारे लिए इन जानवरों में फवायद हैं एक वक्त मुकर्रर तक, यानी जब तक वो कुर्बानी की जगह तक नहीं पहुंचे तो तुम उनका उनसे ज़रूरत है तो फ़ायदा उठा सकते हो जी, ऊँटनी ऊँट है तो सवारी कर सकते हो रस्ते में, लेकिन बिला ज़रूरत नहीं, अगर ज़रूरत पड़े, दूध नहीं निकाल सकते लेकिन ज़रूरत पड़े तो दूध भी इस्तेमाल कर सकते हो, तो एक वक्त तक उनसे बज़रूरत फ़ायदा उठा सकते हो।
और सुम्म महिल्लु इलल बैतिल अतीक, फिर उनकी जगह बैत अतीक है, जब वहां पहुंच जाए तो उनको अल्लाह के नाम पे कुर्बान कर दो। तो ये था इन आयात मुबारक के बारे में कुछ जो इस वक्त आपके सामने तिलावत की, इनका तर्जुमा। बुखारी और मुस्लिम में अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आका ने फरमाया कि सबसे अफजल तरीन ईमान, सबसे अफजल तरीन अमल तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल पर ईमान लाना है। क्योंकि ईमानियात में अल्लाह और अल्लाह के रसूल पे ईमान लाना, ये दो बड़ी शाखें हैं, वरना इसके अलावा ईमानियात और भी हैं, और ख़ास तौर पे चार बातें इसके अलावा हैं, यानी ईमान के छः रुकन हैं। छः में से दो का जिक्र किया इस हदीस में, हालांकि वो बाकी भी ज़रूरी हैं, लेकिन चूंकि इनकी अहमियत बहुत ज़्यादा है तो इसलिए दो का जिक्र किया कि अफजल ईमान यानी अफजल आमाल अल्लाह और रसूल पे ईमान लाना है। मतलब कि ईमानियात सबसे ज़्यादा अफजल अमल है, ईमान जैसा अफजल कोई दूसरा अमल नहीं, इसलिए कि ईमान पर ही तमाम आमाल का दारोमदार है। ईमान ठीक है तो बाकी अमल भी करामद होंगे, ईमान ही किसी का मुतजलजल है, खराब है तो कोई अमल भी उसका काबिल कबूल नहीं। तो बाकी ईमानियात जैसे कि अल्लाह की किताबों पर ईमान, अल्लाह के रसूलों नबियों पर ईमान, जैसे फरिश्तों पर ईमान, जैसे कि क़ियामत के दिन पर ईमान, ये भी ईमानियात में से है, और जैसे कि तकदीर पर ईमान। हदीस में है कि ग़ालिबन अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का रिवायत है या किसी सहाबी की, फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स जबल उहद के बराबर भी सोना खैरात कर दे लेकिन उसका तकदीर पर ईमान नहीं, तो ये सारा सदका रायगा जाएगा, बेकार जाएगा। इसलिए कि ईमान के बारे कुछ भी नहीं, तकदीर पर ईमान या दूसरे ईमानियात, तो सबसे अफजल अमल तो ईमानियात है, ठीक। उसके बाद फरमाया सुम्म जिहादुन फी सबीलिल्लाह, दूसरा अमल सबसे ज्यादा फजीलत वाला वो अल्लाह के रस्ते में उसकी रजा जोई के लिए, उसका कलमा बुलंद करने के लिए, उसके दीन को ऊंचा करने के लिए अल्लाह के रस्ते में जिहाद, ये सबसे अफजल अमल है। सुम्मा हज्जुन मबरूर, और उसके बाद फरमाया कि फिर नेकी वाला हज, ये तीसरे नंबर पर सबसे अफजल अमल है। तो अफजल अमाल बितरतीब ईमान, जिहाद और हज मबरूर, इस हदीस में आपने फरमाया जी। दरअसल हज मबरूर जो है ये जिहाद ही की एक किस्म है। तो असल में आप देखें तो अमल दो ही हैं, अमल दो ही हैं, एक ईमान और दूसरा जिहाद, क्योंकि हज मबरूर भी जिहाद की एक किस्म है। क्योंकि जिहाद की दो किस्में हैं, एक जिहाद कुफार के साथ, एक जिहाद नफ्स के साथ, समझे बात। अब जो जिहाद कुफार के साथ है वो जिहाद बिन नफ्स से भी अफजल है, लेकिन उसके करने के लिए मौके कभी ही किसी को नसीब हो सकते हैं, वरना आम तौर पे तो दुश्मन से लड़ने की नौबत बहुत कम ही आती है, लेकिन अगर आ जाए तो फिर उससे अफजल कोई दूसरी बात नहीं होगी। और दरअसल जिहाद काफरों के साथ जो है तो ये महज काफरों को मारना या कत्ल करना मकसूद नहीं, असल में ये फितना खत्म करने के लिए है, और असल में ये भी दावत और तबलीग का एक हिस्सा है। दुश्मन से लड़ना दावत और तबलीग का हिस्सा है, इसलिए कि लोग तबीयत और मिजाज के लिहाज से दो तरह के होते हैं। एक समझदार लोग होते हैं जो दलील और बुरहान से बात को समझते हैं, आप उसको दलील दें तो दलील से बात समझ जाते हैं। एक मोटे दिमाग के लोग होते हैं, वो दलील वलील नहीं समझते, वो डंडा समझते हैं, यानी ताकत।
वो समझते हैं कि ताकत जिधर है ना तो यही हक है। तो लिहाजा ऐसे लोगों को ताकत जब दिखाई जाए तो वो ताकत के सामने फिर झुक जाते हैं और मान लेते हैं। तो दरअसल यानी काफिर के साथ जो लड़ना है वो भी जिहाद फी सबील यानी वो यानी दावत और तबलीग का एक हिस्सा है, लेकिन वो आम तौर पे उसका वक्त कहीं कहीं तो आता है। तो दूसरा जो है वो नफ्स के साथ जिहाद है, ख्वाहिशात के साथ, शैतान के साथ। ये ऐसा जिहाद है कि जिसकी हर वक्त हर आदमी को 24 घंटे जरूरत है। हर आदमी को नफ्स के साथ 24 घंटे लड़ना होता है, ठीक है ना, क्योंकि नफ्स शरीयत की पाबंदियां गवारा नहीं करता, आजादी चाहता है, शुद्र बेमुहार होकर फिरना चाहता है। अब उसको आप कंट्रोल करेंगे भाई मस्जिद जाना हो क्या मस्जिद क्यों जाऊं, बाजार में क्यों ना जाऊं, दोस्तों के पास क्यों ना जाऊं, फलाना काम क्यों ना करूं, तो उसे मजबूर करके आप नेकी के काम की तरफ लाते हैं। तो चूंकि जिहाद बिन नफ्स ये यानी जिहाद बिन नफ्स ये जिहाद ही की एक किस्म है, और फिर जिहाद बिन नफ्स की जो किस्में हैं मुख्तलिफ, उनमें सबसे बड़ी किस्म है अल्लाह के घरों को इबादत से आबाद रखना। ये जिहाद बिन नफ्स की सबसे बड़ी किस्म है, यानी और भी हैं लेकिन ये सबसे बड़ी किस्म है। और अल्लाह के घरों को किससे आबाद किया जाएगा, यानी नमाज से, तिलावत से, एतिकाफ से, जिक्र अजकार से वगैरह वगैरह, ये चीजें। तो हर मस्जिद को आबाद करना ये जिहाद बिन नफ्स की एक बड़ी किस्म है, हर मस्जिद को, क्योंकि रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद गरामी है कि क्या तुम्हें मैं ऐसा अमल न बताऊं कि जिसकी वजह से अल्लाह ताला गुनाहों को मिटाते हैं, दराजात बुलंद करते हैं, नेकियों में इजाफा करते हैं। और फरमा वो क्या है, इस्बाग़ुल वुज़ू अलल मकारे, नंबर एक, मुश्किल के बावजूद तकलीफ के बावजूद पूरा पूरा वुज़ू करना, गर्मी में भी सर्दी में भी, ठंडा पानी हो तो बड़ी मुश्किल होती है, जल्दी जल्दी कहते हैं, लेकिन मुकम्मल वुजू करना, तीन तीन दफा आज़ा को धोना ठंडे पानी से भी, या बाज़ इलाकों में शदीद गर्म पानी होता है तो वो भी फिर जिस्म को लगता है, तो आदमी कहते जल्दी जल्दी कर लूं, लेकिन गर्मी हो या सर्दी हो, पानी ठंडा हो या गर्म हो, लेकिन पूरा पूरा वुजू करना एक। दूसरा, कसरतुल खुतुआ इलल मस्जिद, मस्जिद की तरफ ज्यादा से ज्यादा कदम उठा के जाना, कि हर कदम पे नेकी लिखी जाती है, हर कदम पे गुनाह मिटता है, हर कदम पे एक दर्जा बुलंद होता है। और इंतजार उस सलात बाद सलात, तीसरा, एक नमाज के बाद दूसरी नमाज का इंतजार करना। इस अमल को हुजूर ने फरमाया फजालिकुम अर्रबात, फजालिकुम अर्रबात, फजालिकुम अर्रबात, कि एक नमाज से दूसरी नमाज का इंतजार, ये यही तुम्हारा रिबात, यही तुम्हारा रिबात, यही तुम्हारा रिबात है। अब ये रिबात क्या चीज है, तो रिबात भी नेक आमाल में से एक अहम तरीन इबादत है। और रिबात कहते हैं किसी इस्लामी मुल्क की सरहद की हिफाजत के लिए सरहद पे रहना ताकि दुश्मन अंदर ना जाए, जी चाहे वो गवर्नमेंट की तरफ से वहां मुकर्र है या खुद जाकर वहां बसेरा कर लेता है, रहता सहता है। तो ये इतना ऊंचा और इतना बुलंद तरीन अमल है कि जो आदमी इस ड्यूटी में इंतकाल कर जाए, इस पहरादारी में, तो उसके तमाम नेकी नेक अमल कयामत तक जारी हो जाते हैं। सब दिन की 5 नमाजें लिखी जाती हैं, हर साल का हज लिखा जाता है, उम्रा लिखा जाता है, जो जिंदगी में काम करता था ना, तिलावत जितनी करता था, जिक्र जितना करता था, तो वो सारे आमाल अब क़यामत तक लिखे जाते हैं, किसके, जो रिबात की ड्यूटी में इंतकाल कर जाए।
जाहिर बात है कि ये ड्यूटी और ये अमल भी कोई कोई ही कर सकता है जी। तो हुजूर ने फरमाया कि इसका मुतबादल क्या है, नमाजों में एक नमाज के बाद दूसरी नमाज का इंतजार, ये भी रिबात है, ये भी एक ऐसा अमल है कि ये ता कयामत फिर जारी बसारी हो जाएगा। तो ये हुक्म अब तक सारी मस्जिदों के लिए है, और जब सारी मस्जिदों के लिए ये हुक्म है तो फिर सारी मस्जिदों की जो असल और माँ है बैतुल्लाह, जो उम्मुल मसाजिद है, जिस तरीके से मक्का मुकरमा उम्मुल कुरा है, सारी बस्तियों की माँ, दुनिया की सतह पर सबसे पहली आबादी, पहली बस्ती, तो जैसे मक्का उम्मुल कुरा है तो बैतुल्लाह उम्मुल मसाजिद है, तो उसका इबादत और तवाफ और जी नेक आमाल से आबाद करना ये और भी ज्यादा शानदार अमल है। बल्कि अल्लाह ताला ने तो बेतुल्लाह की आबादी को दुनिया के कायम रहने का एक जरिया करार दिया है, जालल्लाहुल बेतुल हराम क़ियामल लिन्नास, कि अल्लाह ताला ने बेतुल हराम को, मस्जिद हराम को, बेतुल्लाह को लोगों के दुनिया में कायम रहने का एक जरिया बनाया है कि जब तक खुदा का घर कायम है दुनिया भी कायम है, और खुदा ना खास्ता अल्लाह के घर को नुकसान पहुंचा तो दुनिया भी फिर कायम नहीं रह सकेगी। और बेतुल्लाह के क़याम किस चीज से है कि वहां जो मशरू इबादत है वो होती रहे, वो होती रहे, वो होती रहेगी तो उसका तहफ्फुज़ भी होगा और वो कायम भी रहेगा, और खुदा ना खास्ता वो इबादत रुक जाती है और नसीब दुश्मना कोई उस पर हमला कर देता है तो फिर दुनिया भी कायम नहीं रहेगी। लोग तो समझते हैं कि दुनिया के क़याम हमारी कुव्वत और ताकत के जरिए से है, हमारे असले हमारी फौजों के जरिए से है, हमारी सियासत और हमारी दानिशमंदी के जरिए से है, हमारे कवानीन और जाब्तों के जरिए से है, लेकिन वाकया ये है कि दुनिया का क़याम अल्लाह के जिक्र के जरिए से है, और जिक्र की सबसे बड़ी जगह बैतुल्लाह है। तो वो मौजूद है, वो कायम है, वो आबाद है, तो दुनिया इंशाअल्लाह कायम रहेगी, लेकिन अगर उसकी आबादी में कमी आ गई, वो कायम ना रह सका, तो दुनिया की बिसात भी उलटती जाएगी। इसलिए बैतुल्लाह को वो लोग ज्यादा से ज्यादा जाकर आबाद करेंगे, वो गोया दुनिया को कायम रखने का भी सबसे बड़ा जरिया है, और वो हम सब के शुक्रिया का मुस्तहिक हैं कि हम उन सब उनका शुक्रिया अदा करें कि भाई अच्छा हुआ आप गए, आपने अल्लाह के घर को अपनी इबादत से आबाद किया जिसकी वजह से हम भी कायम हैं। चीज आए कि जाने वालों को हम समझे भाई तुम क्यों हर साल जाते हो, इतना पैसा खर्च करते हो, अरे मियाँ कैसी बात करते हो, उनका शुक्र अदा करो, उनकी और मदद करो और उनको भेजने की कोशिश करो कि उनका जाना ये तो तुम्हारे अपने क़याम का जरिया है। तो खैर अर्ज ये कर रहा था कि जिहाद बिन्नफ्स का सबसे बड़ा तरीका क्या है, मसाजिद को आबाद करना, और फिर उम्मुल मसाजिद को इबादत के जरिए से आबाद करना। अल्लाह ताला ने इस्लाम की एक इबादत जो आखिरी इबादत है, जो बिल्कुल इस्लाम में आखिर में फर्ज हुई, कि सबसे पहले क्या फर्ज हुआ, नमाज, फिर उसके साथ ज़कात, फिर उसके बाद रोजा, बिल्कुल आखिर में 9 हिजरी में जाकर हज फर्ज हुआ, ठीक है, आखिर। तो तकमीली इबादत यानी जिस पर इस्लाम की इमारत मुकम्मल होगी, इबादत का निजाम पूरा हो गया, वो हज की इबादत है, ठीक है सब, क्योंकि इसी इबादत की तकमील पर फिर वो आखिरी आयत अल्लाह ताला ने नाज़िल फरमाई ना अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, और वो अरफात के मैदान में नाज़िल हुई कि आज दीन पूरा हो गया, जो आदम अलैहिस्सलाम से चला था, चलते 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 आज वो पूरा हो गया। इस आयत के नुज़ूल के बाद फिर कोई अहकाम की आयत नाजिल नहीं हुई, सिर्फ एक आयत नाजिल हुई, लेकिन वो मुहासबे के बारे में है,
जो सूरह बकरा में है, ये आखिरी है, वो आखिरी है, लेकिन वो अहकामात के बारे में नहीं है। कोई अल्लाह का नया हुक्म उसमें कानून नहीं आया, सिर्फ ये कहा है कि खुदा से डरो और उस दिन के तुम अल्लाह ताला के सामने पेश हो जाओगे, अल्लाह तुम्हारा मुहासबा करेगा। और इस आयत के बाद कि दीन मुकम्मल हो गया, हुजूर सल्लम 81 दिन जिंदा रहे दुनिया में, ठीक है ना, लेकिन कोई अहकाम की आयत नाजिल नहीं हुई, ठीक है। तो इसलिए तकमील दीन यानी इस इबादत पे हुआ तकमील, और फिर इस इबादत के लिए अल्लाह ताला ने सिर्फ और सिर्फ हरम शरीफ को मुंतखब किया है कि ये इबादत दुनिया में कहीं भी नहीं होगी, इसके लिए लाजिमन तुमको वहीं जाना होगा। नमाज के लिए फरमाया जो अल अर्ज कुल्ला मस्जिदन व तहूरा, कि सारी जमीन मेरे लिए मस्जिद बना दी गई है, और पानी न हो तो तयम्मुम के लिए पाक करने वाली बना दी गई है, जहां जी चाहे वक्त पे और नमाज पढ़ो। रोजे के लिए कोई जगह मखसूस है, जहां दुनिया में जाओ रोजा रखो। जकात के लिए कोई जगह मखसूस है, जहां जाओ जकात दो। लेकिन हज की इबादत के लिए उस जगह को मखसूस किया कि ये दुनिया में कहीं भी नहीं होगा, इसके लिए तुम्हें लाजिमन यहां आना होगा। और फिर उसके लिए दिन भी मुतय्यन और उसके लिए खास खास जगह भी कि हरम में, मीना में, अरफात में, मुजदलफा में, ये चार जगह हैं जहां ये इबादत बेतरतीब अदा की जाती है। बार सूरत तो हज जो है यानी ये तकमीली इबादत है और बहुत अजीम शान इबादत है। रहमत जैसे इसी हदीस में फरमाया कि तीसरे नंबर पर, बल्कि दूसरे नंबर ही का एक हिस्सा और पार्ट है, लेकिन उसको अलग नाम से जिक्र किया कि सुम्मा हज्जुल मबरूर, कि तीसरा अफजल तरीन अमल ईमान और जिहाद के बाद हज मबरूर है। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादे गरामी है, अल उम्रत इलल उम्रत कफारत लिमा बैनहुमा वल हज्जुल मबरूर लैस लहु जज़ान इल्ला जन्ना, कि एक उम्र से दूसरे उम्रा के दरमियान ये कफारा बन जाता है। एक उम्र से दूसरे उम्र के दरमियान कोई खता गलती भी तो दूसरा उम्र कफारा बन जाता है इनका। ये पहले गुनाहों का कफारा, फिर अगले उम्र के इसके दरमियान जो गुनाह हुए वो इसका कफारा जी। और फिर फरमाया कि अल हज्जुल मबरूर लैसलु जज़ान इल्ला जन्ना, जो नेकी वाला हज है जिसमें बंदे ने अव्वल से आखिर तक नेक ही नेक काम किए, गुनाहों से बचता बचाता रहा, उसका बदला तो जन्नत के सिवा दूसरी बात है ही नहीं। और एक हदीस में उसने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन अता हाजल बैत, और एक में कि मन हज्जल बैत फलम यरफुस वलम यफसु, जिसने इस घर का हज किया, इरादा किया इबादत के लिए यहां आने का, क्योंकि हज का माना होता ना किसी मकाम मुकद्दस में जाने का इरादा करना। हज का माना क्या है? मकाम मुकद्दस में जाने का इरादा करना। और हज को हज इसलिए कहते हैं कि मकाम मुकद्दस में इबादत के इरादे से आदमी जाता है, और फिर उसके बाद मखसूस आमाल जो है मखसूस शक्ल में जो अदा किए जाते हैं, इसका नाम फिर बाद में हज पड़ गया। मैं बता दूं तो फरमाया कि जिसने हज किया फलम यरफुस वलम यफसुक, उसने जुबान से भी कोई गलत बात इस्तेमाल नहीं की। दरअसल में रफस कहते हैं बीवी से बेहिजाबाना हालत में बात करना बगैर हिजाब के, लेकिन इससे फिर मुराद ये कि कोई भी बेहुदा बात जी। वलम यफसुक, और उसने कोई और गुनाह भी नहीं किया। तो रजा का योमिन वलद तो उम्मुहू, वो हज से वापस इस हाल में आता है जैसे माँ ने आज ही जना है, गुनाहों से पाक साफ होके आता है। तो गुनाहों की मगफिरत, ठीक है ना, और जन्नत का वादा, एक हदीस में ना कि वो गुनाहों से पाक साफ होके आता है, दूसरे में फरमाया कि उसकी जजा जन्नत के सिवा दूसरी नहीं। तो दो बातें हुई ना हज के लिए, एक ये कि इसकी जजा जन्नत है, और दूसरा क्या फरमाया कि
गुनाह माफ हो जाएंगे। लेकिन इन दोनों के लिए क्या फरमाया, हज मबरूर, कि हज मबरूर हो तो अगर खुदा न खास्ता हज मबरूर नहीं तो उस पर ये जो सवाब मुरतब है ये भी फिर नहीं होगा। अगर हज मबरूर नहीं तो मगफरत जुनूब का वादा भी नहीं, दुखूल जन्नत का वादा भी नहीं। तो दुखूल जन्नत का वादा और गुनाहों की मगफरत का वादा हज के मबरूर होने के साथ मशरूत है। अब ये कि हज मबरूर क्या है, वही बात आपका सवाल रखनी है। मबरूर ये लफ्ज है बिर से लिया हुआ है, और बिर अरबी में कहते हैं नेक काम को। जैसे फरमाना लन तनालुल बिर्रा, तुम हरगिज भी नेकी हासिल नहीं कर सकते, हत्ता तुन्फिकु मिम्मा तुहिब्बून, जब तक कि तुम अपनी पसंद की चीज को अल्लाह के लिए खर्च न करो। तो बिर का मानो नेकी, और नेकी से क्या मुराद है, तो यहां पैगंबर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि मल बिर आका, नेकी क्या है। तो आपने एक फरमाया अल अल खुल्कुल हुसन, अच्छे अखलाक नेकी है। अच्छे अखलाक क्या है, ये नेकी है। तो मालूम हुआ कि एक तो हज में लाजमी तौर पे अपने अखलाक को ठीक रखना होगा, किसी के साथ बद अखलाकी से नहीं पेश आना चाहिए, अच्छे अखलाक कि किसी को नेकी कहा। और दूसरी तशरीह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेकी की ये की है कि अल पूछा गया कि मल बिर, क्या मतलब फरमा कि हज मबरूर की जजा जन्नत है, तो आप फरमा मल बिर नेकी क्या है, तो आपने फरमा इताम उत्ताम, रुफका को खाना खिलाना, इफ्शाउ सलाम, और सलाम को खूब फैलाना, और ये भी फरमाया तीबुल कलाम, पाकीजा और उम्दा बात करना, सलीके की बात करना, मुंह फट होकर बात नहीं करना, नरमी की बात, सलीके की बात, प्यार और मोहब्बत की बात, और जितना हो सके साथियों को कुछ खिलाना पिलाना जी, और जितना भी हो सके ज्यादा से ज्यादा लोगों को सलाम करते रहना। तो ये तीन चीजें हुजूर ने फरमाई। तो गोया बिर का एक माना अच्छे अखलाक, इताम उत्ताम, इफ्शाउ सलाम और तीबुल कलाम, एक माना तो ये हुआ, ठीक है ना। और दूसरा इसका माना वो है जो अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में एक आयत में उन आमाल का जिक्र फरमाया कि जिनको अल्लाह ने बिर फरमाया है। अल्लाह ताला ने बिर फरमाया वो ये लैसल बिर्रान तुवल्लू वुजूहकुम क़िबला अल-मशरिक वल-मग़रिब, फरमाया कि यही कुछ नेकी नहीं, यही कुछ नेकी नहीं कि तुम मशरिक की तरफ मुंह कर लो या मगरब की तरफ मुंह कर लो, यानी इबादत के वक्त, यही कुछ नेकी नहीं, यानी अगर क़िबला मशरिक में है तो हमें मशरिक की तरफ मुंह करना होता है, क़िबला मगरब में है तो मगरब की तरफ। तो क़िबला एक शर्त तो इबादत की कबूलियत के लिए जरूर है, नमाज के लिए, लेकिन खुद मकसूद नहीं कि आप उधर मुंह करें तो ये नेकी है, उधर मुंह करो तो नेकी है, बल्कि नमाज में उधर अल्लाह का हुक्म समझ के मुंह करोगे तो नेकी है। तो फरमाया कि सिर्फ मुंह करना इधर उधर ये नेकी नहीं, वलाकिन्नल बिर्रा, लेकिन नेकी वाला आदमी वो है, नेकी वाला आदमी वो है मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, जो अल्लाह और यौम आखिरत पे ईमान लाता है, अल्लाह की किताबों, अल्लाह के नबियों, अल्लाह की मलाइका पर ईमान लाता है। ये तफसील से फिर आतल माला अला हुब्बी, अल्लाह ताला की मोहब्बत पर अपना माल लुटाता है, किन पर, ज़विल क़ुरबा रिश्तेदारों पर, यतामा मसाकीन जी, और इब्न सबील साइलीन, इन लोगों को अपना माल अल्लाह की रजा के लिए देता है, हस्ब तौफीक देता है, और ये नफली सदका है। अच्छा इसी की जकात इसके बाद आ रही है। और ये कि अकाम सला नमाज कायम करता है, आता जका जकात मफरूजा अदा करता है। तो कितनी बातें होंगी, ईमानियात, सदकात, इकामत सलात, ईताए जकात,
وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا, اور نیکی والے لوگ وہ ہیں جب کسی سے ایگریمنٹ کرتے ہیں, عہد کرتے ہیں, وعدہ کرتے ہیں تو اس کو پورا کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا. والصابرین, یہ پانچ ہوگا نا, والصابرین فی البأساء والضراء وحین البأس, اور جو لوگ خود کو کنٹرول میں رکھتے ہیں, صبر کرتے ہیں تنگ دستی میں بھی, بیماری میں بھی, اور جب دشمن سے آمنا سامنا ہو اس وقت بھی. تو یہ چھ عمل اللہ تعالی نے ذکر فرمایا, فرمایا کہ یہ ہیں نیکی والے لوگ, اور پھر آخر میں فرمایا اولئک الذین صدقوا اولئک هم المتقون, یہی لوگ سچے ہیں اور یہی متقی ہیں. تو اب معلوم ہوا کہ چھ عمل ایسے ہیں جس کو قرآن نے نیکی کہا, اور ان میں سے ہر عمل ایسا ہے کہ جس کو حاجی کی اشد ضرورت ہے. ہر مسلمان کو ہر وقت ضرورت ہے, لیکن حاجی کو بہت ہی زیادہ ضرورت ہے, کیونکہ ایمان ہی ٹھیک نہیں تو حج کیسے قبول ہوگا, ٹھیک. اور جس میں انفاق نہیں بقدر ضرورت حسب استطاعت خرچ نہیں کر رہا جی, پھر یہ کہ نماز نہیں پڑھ رہا, اور یہ تو مسئلہ ایسا ہے کہ بہت سے لوگ اس میں کوتاہی کرتے ہیں. حج کے لیے جاتے ہیں, نہ رستے میں نمازوں کا پتہ ہے, نہ وہاں نمازوں کا پتہ ہے, ادھر گھوم رہا ہے ادھر گھوم رہا ہے, اور یہ اتنا بڑا نقصان ہے کہ حج کے لیے گیا ہے اور نماز ہی نہیں پڑھ رہا. اور پھر جب آپ ساتھیوں کے ساتھ گروپ میں جاتے ہیں تو ایک دوسرے سے عہد معاہدہ بھی ہوتا ہے, وہاں جا کر بھی لوگوں سے عہد معاہدے ہوتے ہیں, تو اس کا پورا کرنا بھی ضروری ہے. اور آخری چیز جو سب سے زیادہ ضروری ہے, والصابرین, صبر. اس لیے کہ ہر مزاج کے آدمی سے وہاں, ہر قسم کے آدمی کے ساتھ اس ماں واسطہ ہوتا ہے, تو وہاں قدم قدم پہ لڑائی جھگڑے اٹھ کھڑے ہوتے ہیں, شیطان کو موقع ملتا ہے تو کچھ نہیں تو دل میں آدمی کٹتا ہے, چہرے کے آثار بدل جاتے ہیں, کس نے دھکا کیوں دے دیا, اس نے یہ کیوں کر دیا. تو ان ساری چیزوں کو کنٹرول کرنا یہ سب سے اہم بات ہے. تو یہ ہیں بر کے کام. یہ کیا ہیں؟ بر کے کام, اچھے اخلاق اور یہ سارے اعمال. تو جس نے اپنے حج میں یہ ساری چیزیں کی تو اس کا حج کیا ہو جائے گا؟ مبرور. اور اسی پر گناہوں کی مغفرت کا بھی وعدہ ہے, اور اسی پر دخول جنت کا وعدہ بھی ہے. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا کہ حج کا کیا اجر و ثواب ہے, کسی سال نے پوچھا, تو آپ نے فرمایا کہ حاجی اپنے خاندان کے 400 گھرانوں کی سفارش کرے گا. یعنی اتنا بڑا اعزاز ہے, اتنا بڑا وی آئی پی بن جاتا ہے کہ 400 گھرانے کی سفارش کا اس کو پرمٹ مل جائے گا, اللہ تعالیٰ کی طرف اجازت مل جائے گی, ٹھیک. اور فرمایا کہ جس اونٹنی پر, اونٹوں کا زمانہ تھا نا, جس اونٹنی پہ سوار ہو کے گیا ہے اس کی 40 نسلوں میں اللہ برکت دے دیں گے, اور یہ کہ اس کے سارے گناہ بھی دھل جائیں گے. پھر اس صاحب نے کہا کہ جناب جب تک میں جوان تھا, صحت مند تھا, میں مسلسل حج کرتا تھا, لیکن اب قوتیں کمزور پڑ گئی ہیں, تو آپ کو اس کا متبادل عمل بتائیے. متبادل عمل, تو آپ نے فرمایا کیا تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کے 70 غلام آزاد کر سکتا ہے؟ اس لیے کہ ہر غلام کا آزاد کرنا بہت بڑی نیکی ہے, لیکن حضور نے فرمایا کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان ہے نا, اسماعیل صاحب, تو ان کے خاندان میں اگر کوئی غلام ہو تو اس کا ثواب بہت زیادہ ہے. کہ ان کے خاندان کے 70 غلام آزاد کر سکتا ہے, مطلب کہ یہ حج کا متبادل ہو سکتا ہے. لیکن یہ بھی حج کا صرف متبادل ہو سکتا ہے, فام الحل والرحیل, لیکن سفر میں جانا, کہیں اترنا, کہیں چلنا, کہیں تھکنا جی,
और कदम उठाना, और फिर सारी जो कार्रवाई है कदम कदम पे जो नेकियां हैं उसका तो कोई बदल नहीं है। ये तो सरसरी हज का बदल तो मैंने बता दिया, बाकी जितना थकता है, जो खर्च करता है, जो चलता है दिन रात वगैरह वगैरह वगैरह, उसका तो कोई बदल ही नहीं, ठीक है ना। यही बात इमाम ताऊस रहमतुल्लाह ने भी फरमाई। तो बहरहाल ये एक अहम तरीन और बेहतरीन इबादत है, तो जितना इसको बेहतर से बेहतर अंदाज में अदा किया जा सके, ठीक करके अदा किया जा सके, क्योंकि जिंदगी में बार बार तो कमी मौके मिलते हैं, कमी मौके मिलते हैं, तो इसलिए जब भी मौका मिले तो आदमी इसमें बहुत मोहतात रहे और जितने भी दिन हैं उनको बहुत मोहतात तरीके से गुजारे, क्योंकि जिस सरजमीन पर यह इबादत अदा होती है वो दुनिया का मुकद्दस तरीन हिस्सा है, जहां गुनाह का ख्याल भी गुनाह है, और जगहों में गुनाह का ख्याल गुनाह नहीं, वहां गुनाह का ख्याल भी गुनाह है, जहां नेकियां बड़ी कीमती हैं, बड़ी कीमत से ली जाती हैं, तो वहां गुनाह का हजम भी बढ़ जाता है। तादाद तो गुनाह की नहीं बढ़ती, गुनाह एक ही रहेगा लेकिन मोटा ताजा हो जाएगा, दुबला पतला नहीं होगा, इसलिए जगह है। तो इसलिए मकदूर भर नेकी की जाए, लेकिन सबसे अहम बात यह कि अपने आप को गुनाह से बचाया जाए। अगर ज्यादा नेकी नहीं हो सकती तो खैर, लेकिन गुनाह नहीं होने चाहिए। और हज को मबरूर बनाने का एक तरीका यह कि कसरत से अल्लाह को याद किया जाए, उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, क्योंकि आकर फरमाया अफ़ज़लुल हज अल हज व सज, बेहतरीन हज वो है जिसमें खूब जोर से तलबिया पढ़ा जाए, कदम कदम पे जिक्र किया जाए, और फिर आखिर में कुर्बानी भी की जाए। तो मासियत से अपने आप को बचाना, मकदूर भार नेकी करना, अपने आप को कंट्रोल में रखना, ये गोया थोड़ी सी आदाब की बातें मिल गई। अब हज की अदायगी के तीन तरीके हैं, ये भी आपको बता दूं, हज की अदायगी के तीन तरीके, एक का नाम है इफराद, एक का नाम है तमत्तु, एक का नाम है किराम। इनमें से जो हज भी कर लिया गया आपका हज हो गया, फर्ज अदा हो गया। अलबत्ता फजीलत के लिहाज से इसमें आइम्मा के अकवाल हैं, कुछ किरान को अफजल कहते हैं, कोई तमत्तु को अफजल कहते हैं, कोई इफराद को जी। तो हमारे यहाँ किरान अफजल है, फिर तमत्तु और फिर आखिर में इफराद, लेकिन कमी नहीं किसी में, ये तो फजीलत की बात है, कमी नहीं कि फलाना किया तो कम दर्जा आ गया, हज हज है, ठीक है, जो भी कर लिया आपका हज पूरा हो गया, सिर्फ फजीलत की बात है कि वो कर लिया तो थोड़ा सा अजर ज्यादा बढ़ गया जी, इतनी सी बात है। तो आम तौर पे जो यहां से लोग जाते हैं मक्का मुकरमा पहले जाते हैं तो वो तमत्तु ही करते हैं, इल्ला ये कि बिल्कुल हज के करीब तरीन दिनों में जाएं तो वो किरान भी कर सकते हैं, इफराद भी कर सकते हैं, लेकिन जो जरा वक्फे से जाते हैं तो उनमें उनके लिए सहूलत यह कि वह तमत्तु करते हैं। तमत्तु यह है कि जब आप मीकात पर पहुंचे, जहां से अहराम बांधना जरूरी होता है, तो उससे कुछ पहले आप सिर्फ उमरे का अहराम बांधेंगे, ठीक है ना, और अहराम के लिए बेहतर है कि पहले आदमी गुसल कर ले अगर मौका हो, नहीं तो वुजू कर ले, अगर ये दोनों का भी मौका नहीं तो कोई बगैर वुजू के भी अहराम हो जाते, कोई ऐसी बात नहीं है। तो अहराम में यह है कि अपने बदन के कपड़े उतार दें सिले हुए, और अनसिली दो चादरें जो हैं वो अपने बदन पे बतौर लिबास के डाल दें, लेकिन उनके उनसे पहले आदमी खुशबू भी लगाए, ये सुन्नत है, बदन के साथ, कपड़ों के साथ नहीं, बदन के साथ, जब तक वो नहीं पहना, ठीक है, और फिर उसके बाद ये दो रकत, अगर मौका है तो जगह है तो दो रकत नफल भी पढ़ लें, उसके बाद नीयत कर लें, और नीयत दिल में की जाती है लेकिन जुबान से भी कर सकता है कि अल्लाह मैंने उमरे की नीयत की तो मुझसे कबूल फरमा और मेरे लिए आसान कर, और फिर उसके बाद तलबिया पढ़े लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक बिल उमरा, तो ये इहराम हो गया। इहराम का मतलब ये है कि अब जब तक इहराम खुलता नहीं तो कुछ चीजें आप पर हराम हो गई जो पहले जायज थी, जैसे मर्दों के लिए सिला हुआ कपड़ा पहनना,
मना हो गया, सर और चेहरे का छुपाना मना हो गया, खुशबू का लगाना मना हो गया, ठीक है ना, और इस तरीके से खुश्की का शिकार मना हो गया, तो ये कुछ चीज़ें मना हो जाती हैं जब तक एहराम में है। तो फिर तलबिया पढ़ते चले, तलबिया, और जब मक्का मुकरमा पहुँचे तो सबसे पहले उमरा करें, क्योंकि उमरे के एहराम बांधा था ना। तो उमरा दो, उमरे में तीन चीज़ें होती हैं, पहली चीज तवाफ, दूसरी सफा मरवा के दरमियान सही, और तीसरा फिर हल्क सर का या कसर करके एहराम से निकलना। दो चीज़ें वाजिब हैं, एक फ़र्ज है, तवाफ फ़र्ज है, सही और हल्क ये दोनों वाजिब हैं। तो जब मस्जिद हराम में पहुँचें तो सीधे हजरत अस्वद के पास जाएं, उसके सामने जहाँ मौका मिलता है, तो तवाफ़ की नीयत, यहाँ भी नीयत ज़रूरी है, और मस्जिद में दाखिल हो तो मस्जिद में दाखिल होने के उसूल जहाँ भी हैं वो वहाँ भी है कि दाया पाँव अंदर रखे और दुआ भी पढ़े, अल्लाह मफ्तह लिया बाबर रहमत कर, ठीक है ना। और फिर आहिस्ता चलते चलते जब बैतुल्ला पे नज़र पड़े तो जो दुआ करें वो कबूल होती है। तो पहले बैतुल्ला पे नज़र पड़े तो खड़े होकर दुआ मांगनी चाहिए, बस जो भी दुआ मांगे, उसके बाद फिर चलते चलते हजरत अस्वद के सामने जाकर तवाफ़ की नीयत कि चार दिन में उम्र का तवाफ़ के साथ, और फिर उसके बाद हाथ उठाएं बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, इस तरीके से जिस लिबास में उठाते हैं, और फिर हाथों को छोड़ दें, ठीक है ना। फिर इस्तिलाम करें, इस्तिलाम का माना है हजरत अस्वद पे दोनों हाथ रख के उसको चूमना, लेकिन ये दुश्वार काम होता है कि लोगों की भीड़ से निकल के वहाँ जाएँ पहुँचें, इसलिए आजकल इस मौसम के लिहाज से वहाँ पहुँचना मुश्किल है, क्योंकि इस्तिलाम सुन्नत है और लोगों को धक्का मुक्का करना ये हराम है। तो लिहाजा फिर इस तरीके से हाथ यूं करें जैसे आपके हाथ हजरत अस्वद पे लग गए, और फिर उनको चूम लें, ये इस्तिलाम हो गया। फिर दाएं तरफ से तवाफ़ शुरू करें, क्योंकि इस तवाफ़ के बाद सही भी करनी है, लिहाजा इसमें इज्तिबा और रमल ये सुन्नत है। इज्तिबा का माना है कि ऊपर की चादर को यहाँ से नीचे से डाल के इस कंधे को खाली छोड़ दें, ये ढका रहे, तो ये पूरे चक्रों में होगा, सातों में। और रमल का मतलब ये है कि थोड़ा से हाथों को यूं करके करीब करीब कदम रख के ज़रा बहादुरी से चल रहा, रश की वजह से मुश्किल ज़रूर होता है, लेकिन तीन चक्रों में ऐसा करना सुन्नत है, बाकी चार चक्र नॉर्मली करना है, लेकिन इज्तिबा सब चक्रों में होगा, रमल तीन में। और किसी रुकन की तरह हाथ भी नहीं उठाना और सीधा सीधा चलना है, और बैतुल्ला को तवाफ़ के दौरान देखना भी नहीं होता, सीधे सीध में जाए, ये कंधा बिल्कुल बैतुल्ला की तरह होना चाहिए, लोग इधर भी मुड़ते हैं उधर भी मुड़ते हैं, नहीं बिल्कुल टाइट सीधे सीधे जाए, ये उधर रहे। तो रुकन यमानी जो है उसको हाथ लगाना सिर्फ सुन्नत है, अगर मौका हो तो दीवार के साथ, चूमना वूमना नहीं है, ना हो सके तो कोई बात ऐसे गुजर जाए, और फिर हजरत अस्वद के सामने जाकर फिर इस्तिलाम इसी तरीके से कर लें, इस तरीके से सात चक्र। चक्रों के दरमियान दुआएं लोग किताबें लेकर पढ़ते हैं जो सुन्नत नहीं है, और कोई मसनून दुआ भी चक्रों के दरमियान नहीं है, आप कोई दुआ भी पढ़ सकते हैं अपनी जुबान में भी अरबी में भी, ठीक है, नहीं तो कम से कम तीसरा कलमा पढ़ते चले, लेकिन रुकन यमानी और हजरत अस्वद के दरमियान एक दुआ सुनने तरफ बना देना, फिर दुनिया हसना व फिर आखिर हसना व फिर आजा बंदा, वो पढ़ेगा, ठीक है। तो सात चक्कर पूरे होंगे तो सातवें चक्कर के बाद फिर इस्तिलाम करके आप निकल कर अब दो रकत नमाज पढ़े, ये तवाफ़ के दो रकत वाजिब है, इसके बगैर तवाफ़ कम्प्लीट नहीं होता, हर सात चक्रों के बाद दो रकत नमाज ये उसका हिस्सा और पार्ट है। लेकिन वक्त मकरूह हो तो नहीं पढ़े, असर के बाद हो गया, फजर की नमाज के बाद जब सूरज निकले तो बाद में पढ़ें, असर के बाद मगरब के बाद पढ़ लें, लेकिन पढ़ना ज़रूर है कहीं भी जगह मिले। फिर मुल्तज़म जो है उसके पास, लेकिन आजकल इतना रश होता है कि आना बड़ा दुश्वार होता है, यानी बैतुल्ला के दरवाजे और हजरत अस्वद के दरमियान जो दीवार है इसको मुल्तज़म कहते हैं, उसके साथ जाकर सीना लगाना हाथ खोल के, अगर मौका हो तो ये भी ठीक है, नहीं तो वहीं दुआ दुआ करके फिर जाए हजरे, यानी फिर पानी पिए जमजम का, बैतुल्ला की तरफ मुंह करके खड़े होकर, और फिर जो दुआ भी मांगे वो दुआ अल्लाह ताला कबूल फरमाते हैं।
खूब शेर होकर फिर वहां से हजर अस्वद के सामने फिर दोबारा आए, और ये आठवीं दफा नहीं बल्कि नौवीं दफा का इस्तलाम होगा। फिर सिर्फ इस्तलाम करें और सफा पहाड़ी पे चले जाए, पहाड़ी के दामन में पहुंचकर फिर सही की नियत करें कि मैं उम्रे की सही सात जिक्र करता हूं अल्लाह ताला के लिए, ये दिल में नियत काफी है। फिर पहाड़ी के ऊपर चढ़ के बेतुल्ला की तरफ मुंह करके ऐसे हाथ उठाकर दुआ मांगने, तकबीर अल्लाह अकबर भी पढ़े, दुरूद शरीफ भी पढ़े, फिर उसके बाद दुआ मांगे, दुआ मांगने के बाद फिर वहां से मरवा रवाना हो जाए। यहां भी कोई मसनून दुआ नहीं है, जो दुआएं भी यानी आने जाने में पड़े आपकी मर्जी है, लेकिन जो सबज लाइटों के दरमियान थोड़ा सा तेज चलना होगा वो मर्दों के लिए औरतों के लिए नहीं। मरवा पे जाकर भी फिर किबला की तरफ मुंह करके थोड़ी देर खड़े होकर दुआ मांगे, तो इसलिए सफा से मरवा एक, मरवा से सफा दूसरा, और यूं सात चक्कर हो जाएंगे, सफा से शुरू होगा मरवा पे खत्म होगा, और उसके बाद जो है सर मुंडवा कर एहराम खोल दें, अपने कपड़े पहन लें, और फिर आठ जिल हज को हज का एहराम बांधे हरम से ही यानी अपने होटल से, और फिर आठ को मिला जाते हैं मिना के बाद सारा दिन यानी आठ का जोर असर मगरब इशा और अगली फजर वहाँ पढ़ के फिर सुबह वहाँ से, मगर ये चूँकि इंतज़ामी मामलात आदमी अपने अख्तियार में नहीं होता, लेकिन तरीका ही कार यही है। फिर नौ की सुबह जाते हैं अरफात, नहीं कोई जिक्र भाई, ये नमाजें पढ़नी सुन्नत है वहाँ पर, ये चार नमाजें आठवीं तारीख की और पाँचवीं जो है नौवीं तारीख की फजर की नमाज, ये वहाँ पढ़नी और इस वक्त वहाँ पर होना ये सुन्नत है। बाकी आप कोई जिक्र करें, कोई दुआ भी मान लो, कुछ भी कर सकते हैं। तो फिर वहाँ से बस मतलब कि अराफात जाते हैं, और अराफात में जो क़याम का वक्त है वो जोहर से लेकर मगरब तक का, अगर जब पहले पहुंच जाते हैं कोई लेट पहुंचते हैं, लेकिन टाइम जो है ना वो जोर से, अगर इमाम के पीछे नमाज पढ़े तो दोनों नमाजों को इकट्ठी पढ़ाते हैं, उसके बाद खुतबा भी देते हैं, अपने खेमों में पढ़े तो फिर हर नमाज अपने अपने वक्त में पढ़नी होती है हम लोगों को। तो खैर नमाज पढ़ने के बाद फिर अपने खाना वाना खाया, और फिर उसके बाद वकूफ़, वकूफ़ का माना फिर वहाँ खूब दुआ, अराफात की बड़ी इबादत दुआ है, जो दुआ मांग सकते हैं, चौथा कलमा तो पढ़े ही पढ़े, उसके बाद जो भी दुआ मांग सकते हैं मांगे, खड़े होकर मांगे, बैठ जाए तो थक यानी थक जाए तो बैठ के मांगे जी, और थक जाए तो लेट के मांगे, कुछ देर जरा धूप में भी खड़े होकर मांगनी चाहिए ताकि सहाबा के साथ हुजूर के साथ मुशाबहत हो जाए। कबाल फिर जी अरफात के मैदान की अहमियत क्या है? रुकने आजम हज का सबसे बड़ा रुकन वही अदा होता है, क़यामत के दिन की कोई बात नहीं, वो लोगों की ऐसी ऐसी बातें हैं, यानी ये क़यामत के हाजिरी की एक निशानी आप समझें कि जैसे सारी मखलूक क़यामत के इकट्ठी होगी तो यहाँ भी सारी कौम के लोग सारी दुनिया के लोग यहाँ इकट्ठे होते हैं, तो ये उसका एक नमूना है बस, जितनी सी बात है और कोई बात नहीं। नहीं नहीं उसकी कोई ज़रूरत नहीं, ना वहाँ जा सकते कोई, वो जबल रहमत है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके दामन में खुतबा दिया था और वकूफ़ भी किया था, लेकिन सारी मखलूक अब लाखों इंसान वहाँ का समा सकते हैं, जहाँ जहाँ आपके खेमे आराम से वहाँ सुकून से अल्लाह ताला की इबादत करें, हाँ जो उसके करीब कोई किसी का खेमा तो वो चला जाए ठीक है, लेकिन वहाँ जाना कोई मसनून अवल नहीं है। तो इसलिए करने के बाद फिर मगरब, मगरब के टाइम पर वहाँ से रवानगी हो जाती है मुज़दलिफ़ा के लिए, और मुज़दलिफ़ा में मगरब और इशा की नमाजें एक साथ अदा की जाती हैं ठीक है ना, एक साथ, चाहे अकेले पढ़ते हैं तो एक साथ पढ़नी है, इशा के टाइम में जमात से हो तो भी एक साथ पढ़नी है, लेकिन अराफात की दो नमाजें सिर्फ इमाम के पीछे हैं तो पढ़ सकते हैं, अपनी अपनी पढ़नी है या अपने खेमों में पढ़नी है तो हर नमाज अपने अपने टाइम से पढ़ेंगे, वहाँ की हर आदमी को इकट्ठी पढ़नी और पढ़नी भी ईशा के टाइम में, फिर उसके बाद आराम करें, आराम के बाद फजर की नमाज से सूरज निकलने से पहले तक ये वहाँ के ठहरने का वक्त है, उस वक्त को खड़े होकर वहाँ पर जो दुआ मांगेंगे ना वो वकूफ़ होगा, उससे पहले अगर कोई निकल गया तो वकूफ़ रह गया, और फिर ये चूँकि वकूफ़ वाजिब है तो दम भी देना पड़ेगा, अलबत्ता औरतें और बीमार मुस्तस्ना हैं बच्चे वगैरह वो पहले भी जा सकते हैं, लेकिन बाकी सेहतमंद लोगों के लिए
चाहे थोड़ी देर का वुकूफ हो, चाहे चलते चलते क्यों ना हो जाए, पर होना चाहिए, यानी फजर की नमाज से सूरज निकलने से पहले तक, और फिर सूरज निकलने से थोड़ा सा पहले वहाँ से मीना चले जाते हैं, और मीना में सबसे पहले जमरे आपको मारते हैं 7 कंकरियाँ, उसके बाद बेतरतीब, क्योंकि हज तमत्तु है तो कुर्बानी होगी, कुर्बानी के बाद सर मुंडवाया जाएगा, इहराम खुलेगा, कपड़े बदलेंगे और नहा होकर, और फिर उसके बाद आपका जी चाहे तो बेहतर भी ये कि उसी दिन जाकर तवाफ़ ज़ियारत कर लें, नहीं तो दूसरे दिन भी कर सकते हैं और तीसरे दिन भी मगरब से पहले पहले कर सकते हैं, लेकिन तीसरे दिन मगरब अगर हो गई और नहीं किया तो फिर दम भी देना पड़ेगा और तवाफ करना पड़ेगा। जी या कुछ लोग नहीं करते क्या? बाल कर रहा है, थोड़े बाल नहीं, सारे सर के बाल, अगर बड़े बाल हैं तो कम से कम 1 इंच उनका सबका उतारना जरूरी है, 1 इंच से कम है तो फिर उसको मोटी मशीन के जरिए से या उसरे के जरिए से उतारना जरूरी है, मशीन से भी कर सकते, तो ये है। और फिर आखिरी तवाफ जो है वो तवाफ वदा है, वो वाजिब है, तो ये सिर्फ था उसका मैंने आपको बता दिया, बाकी अफराद वो फिलहाल वो भी सिर्फ नीयत की बात है, बाकी अमल सब में एक जैसा होता है। सुभान अल्लाह व बिहमदिही।